आलो नमसकार स्वागतिक बास फिर से अब सभी का आप भी अपने मौसम समाचार के इस वीडियो में जी हम जानेंगे अपने सहर के मौसम का ताजा हल जियांगराद दिल्ली हर्याना के किसी वी जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा से लाइक कर बारिस का ऐलर्ट जारी देश की राजधानी दिल्ली में पुछले कई दुनों से लगातार कर्वीने लोगों को परहसान कर रखा है मौसम के मिज़ाज में अब बदलाओ देखनेों मिलेगा अगले कुछी दिनों में राजधानी के तापमान में गिरावट दर्ज जाने की सम प्रदेगी हाला कि ये बारिस 17 और 18 अक्टूबर को होने वाले की संभावना है जहां बता देओं वहीं लेकिन इससे पहले में तापमान गिरेगा और हलकी सर्दी गायसास सुरू हो जाएगा पिछले चार दिनों से राजधानी में एक दिन दिन के समय अच्छी खासी गर्मी लोगों के पसीने निकाल रही है तापमान अक्टूबर में 36 डिगरी के उपर चल रहा है लेकिन अब ठंड को लगातार बढ़ाने के लिए बारिस आ रही है मौसम भीवाग के भूरवानों में मताविक 17 और 18 अक्टूबर को बारिस होने क अथार है खास बात है कि इसकी वज़े से ठंडक बढ़ेगी इतना ही नहीं मौसम में बदलाओ अगले से दो से तीन दिनों में देख नों के मिलेंगे बतादें के राजधानी के माוसम में इन दिनों उता चुड़ाओ बना हुआ है इसी वज़े से तापमान में व्रतीर त कमी भी धर्जिक की जा रही है अगले तीन दिन में अधिक्तम और नियुंतम तापमान में कमी आने की संभावना है इससे रात को गर्मी हल्की सर्दी का एसास हो सकता है वहीं सर्था के अंद में हल्की बारिश के बाद काफी असर पड़ेगा मंगलवार को अधिक्तम तापमान सामान से चार अधिक 36.7 वा नियुंतम तापमान सामान से दो अधिक 22.6 डिगरी सेल्सियस दर्जि किया गया बीते 24 गंडों में हवा में नमी का इस्तर 32 से 90 फीस दी रहा यहीं नहीं विभाग का अनुमान है की अगले 24 गंडों में अधिक् सकता है सुबह हलका कोरा रह सकता है वहीं तेज धूप कारण तपिस्वा उमस भरी गर्मी का दोर जारी रहेगा जिवादादें 14 अक्टूबर के बाद तापमान में धीरे धीरे कमी आना सुरू हो जाएगी दिन का तापमान 34 डिगरी के आस पास रहेगा वहीं नियुंतम तापमान भी दो डिगरी तक गिर जाएगा 16 अक्टूबर को बादल गरज सकते हैं वहीं 17 को हलकी से मद्दम बारिस की भी संभावना बनी हुई है जिहां ये थी मौसम से जड़ू ही ताज़ा अपडेट मिलते हैं आफ सभी को अगले वीडियो में तब तक टियार निम्स क साथ बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले जयाद जाहिन जाहरत